नमस्कार फ्रेंड्स। क्या आपको बार बार धड़कन बढ़ जाती है, या आपको थकान बहुत महसूस होती है, या आपको चक्कर की कंप्लेन रहती है, या आपको जो जनरलाइज वीकनेस रहती है, या आपको कुछ ट्रांसिएंट इस्केमिक अटैक में से एक जात का लकवा होता है, वो 24 कलाक में रिकवर हो जाता है, ऐसा कुछ है तो आपको चेस्ट पेन है, सांस फूल जाती है, तो आपको पूरी जांच करानी चाहिए टू रूल आउट एरिथमिया एंड पर्टिकुलरली एट्रियल फिब्रिलेशन एरिथमिया। एट्रियल फिब्रिलेशन एक ऐसी बीमारी है कि जो हृदय की लेफ़्ट साइड की जो चैम्बर्स होती है, उसमें ऊपर की चैम्बर में नॉर्मली ऐसे नोड से एवी नोड से बंडल ऑफ हीस और पुरकिन सिस्टम से इलेक्ट्रिक सिस्टम हार्ट की पास होती है। लेकिन एट्रियल फिब्रिलेशन में हार्ट में पूरी तरह चक्रावे की तरह, वंटोड़ की तरह एक अनियमित फायरिंग चालू हो जाता है। वो कभी कभी सीवियर हार्ट अटैक के बाद, या कभी किसी का हार्ट एकदम वीक है, अथवा किसी को माइटल स्टीनोसिस है, माइटल वाल का प्रॉब्लम है, संकड़ास का, या किसी को माइटल वाल पीछे की तरह आता है, प्रोलैप्स होता है, या रिगर्जिटेट होता है, या किसी को ओवर इंडल्जेंस ऑफ अल्कोहल की टेव है, या किसी को थायराइड का प्रॉब्लम, हाइपर थायराइडिज्म का प्रॉब्लम है, या किसी को इलेक्ट्रोलाइट डिस्टर्बेंस है, जैसे पोटेशियम, सोडियम, मैग्नीशियम डायबिटिक्स के हिसाब से, दवाइयाँ के हिसाब से, या किसी को कंजेनाइटल बीमारी हो सकती है, या कंजेनाइटल वाल्वुलर प्रॉब्लम हो सकता है, तो उसके हिसाब से एट्रियल फिब्रिलेशन होता है। और एट्रियल फिब्रिलेशन में लेफ़्ट एट्रियम डायलेट हो जाता है, और उसमें जो नॉर्मल फायरिंग ऐसे नोड से, एवी नोड से, बंडल ऑफ हीस की तरह और पुरकिन सिस्टम की तरह जो इलेक्ट्रिसिटी हार्ट की बहती है, जो पूरे दोनों वेंट्रिकल्स को एक साथ कॉन्ट्रैक्ट करती है और पूरे बॉडी को ऑक्सीजन वाला लोई देती है, ऐसा नहीं होता है। और एट्रियल फिब्रिलेशन में ऊपर की चैम्बर में अनियमित फायरिंग होता है लेफ़्ट साइड में, और फिर उसमें कभी कभी लेफ़्ट एट्रियम में ब्लड का गट्ठा जम जाता है, और वो ब्लड का गट्ठा एओर्टा के द्वारा मगज में जाता है, तो लकवा पड़ जाता है, इस्केमिक स्ट्रोक अथवा एम्बोलिक स्ट्रोक हो जाता है। कभी कभी विटामिन B12 और D3 की डेफिशिएंसी से भी आपको फटीग, पाल्पिटेशन वगैरह, चेस्ट पेन, डिस्पनिया वगैरह महसूस होता है, तो वो भी चेक कराना चाहिए। कभी कभी हृदय को ब्लड पूरा नहीं मिलता है, तो भी ये सिम्टम्स आते हैं। कभी कभी आपको प्रॉपर स्लीप नहीं मिलती है, तो भी ये प्रॉब्लम्स आते हैं। कभी कभी आपको दूसरे एरिथमिया जैसे VPC है, वेंट्रिकुलर प्रीमैच्योर बीट्स, वो भी हार्ट अटैक, हाइपरटेंशन या डायबिटिक पेशेंट्स में, अथवा ओबेसिटी वाले पेशेंट्स में, अथवा हाई कैफीन इंटेक और अल्कोहल इंटेक और टोबैको इंटेक वाले पेशेंट्स में VPC और एट्रियल फिब्रिलेशन की शक्यता बहुत बढ़ जाती है। तो जो आपको थकान महसूस होती है, आपको धड़कन बार बार बढ़ जाती है तो अनियमित हो जाती है, आपको चेस्ट पेन होता है, सांस फूलती है आपकी, तो आप उसको नज़रअंदाज मत कीजिए। आपको चक्कर आ रहे हैं कभी कभी, तो बिल्कुल नज़रअंदाज मत कीजिए। आप पूरा टेस्ट कराइए, जैसे कि ब्लड टेस्ट में इलेक्ट्रोलाइट्स, थायराइड, फिर शुगर, लिपिड प्रोफाइल, इन्फ्लेमेटरी मार्कर्स, किडनी टेस्ट, CBC वगैरह सब टेस्ट कराइए, और ख़ास आप इको कराइए और ECG कराइए। इसमें आपको एट्रियल फिब्रिलेशन या हार्ट की दूसरी अनियमित गति है तो आपको मालूम पड़ जाएगा। और हॉल्टर मॉनिटरिंग की ज़रूरत पड़े तो 24 कलाक हॉल्टर मॉनिटरिंग ECG का होता है, वो भी ज़रूरी है एरिथमिया को पकड़ में लाने के लिए। तो एक बार डायग्नोसिस हो गया कि भाई ये इस टाइप का एरिथमिया है, देन
आपको बहुत सारी अच्छी अच्छी दवाइयाँ आती है, जैसे हार्ट रेट लिमिटिंग मेडिसिन्स, रिथम लिमिटिंग मेडिसिन्स, और ब्लड का गट्ठा ना हो इसके लिए और लकवा ना पड़े उसके लिए एंटीकोएगुलेंट मेडिसिन्स भी आती है। और जो एट्रियल फिब्रिलेशन है 2-3 टाइप के होते हैं, पैरोक्सिस्मल, परसिस्टेंट और परमानेंट। तो पैरोक्सिस्मल 1 हफ्ते में वो ख़त्म भी हो जाता है। वो कभी कभी हार्ट डिसीज़ में या डायबिटीज़ में और अथवा ओवर इंडल्जेंस ऑफ अल्कोहल में, जैसे सैटरडे नाइट फुल टाइट वाला जो सिंड्रोम है उसमें कभी कभी ऐसा हो सकता है। तो कैफीनेटेड प्रोडक्ट से और अल्कोहलिक प्रोडक्ट से दूर रहिए, और स्मोकिंग और गुटखा से दूर रहिए आप। और आर्टिफिशियल स्वीटनर्स, जो डायबिटीज़ है तो आपको ऐसा लगता है कि आर्टिफिशियल स्वीटनर्स मेरे हार्ट के लिए अच्छा है, लेकिन अभी फ्रांस में एक स्टडी हुआ उसमें क्लियर कट मेंशन हुआ कि आर्टिफिशियल स्वीटनर्स इज़ वेरी डैमेजिंग टू द हार्ट। सो डोंट यूज़ आर्टिफिशियल स्वीटनर्स। आप कैलोरी बचाने के लिए और शुगर को अवॉइड करने के लिए उसकी जगह आप जैगरी का यूज़ कीजिए, अथवा मोड़ी विदाउट शुगर या विदाउट जैगरी चाय या कुछ भी कॉफ़ी पी सकते हैं, अथवा मिल्क ले सकते हैं लो फैट का। लेकिन एट्रियल फिब्रिलेशन को मेडिसिन या जो एंटीकोएगुलेंट से कंट्रोल हो जाता है तो अच्छी बात है, वरना जब वो परसिस्टेंट स्टेज में जाता है तो उसको इलेक्ट्रिक जो बोलते हैं कि करंट से उसको ट्रीट करना पड़ता है। और परमानेंट एट्रियल फिब्रिलेशन को कभी कभी आईसीडी या मेस प्रोसीजर, जो सर्जिकल प्रोसीजर है, अथवा किसी को वाल्वुलर प्रॉब्लम है तो वाल्व बदल के, लेकिन मोस्टली एट्रियल फिब्रिलेशन दवाइयाँ से, और थायराइड है तो थायराइड कंट्रोल करने से, या इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंस है तो इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंस कंट्रोल करने से, अथवा लाइफस्टाइल में कैफीनेटेड प्रोडक्ट्स बंद करने से, और मेडिटेशन, योगा, प्राणायाम वगैरह से एट्रियल फिब्रिलेशन मोस्टली कंट्रोल में आ जाता है। तो आपको थकान महसूस हो रही है, सांस फूल रही है, और फटीग लग रहा है, पाल्पिटेशन, धड़कन बढ़ रही है, चेस्ट पेन हो रहा है, तो चक्कर आ रहा है, तो तुरंत हॉस्पिटल में जाके एंजियोग्राफी मत कराइए, वरना आपको 2-3 स्टेंट रख देंगे। तो स्टेंट के बाद भी एट्रियल फिब्रिलेशन होता है, तो रोग मिटेगा नहीं। खाली अननेसेसरी एंजियोग्राफी में आपको ब्लॉकेज बता के 2-3 स्टेंट रख देंगे। और कभी कभी पोस्ट बाईपास के बाद भी हार्ट की गति अनियमित हो जाती है, तो एट्रियल फिब्रिलेशन पोस्ट बाईपास के बाद भी होता है। इसीलिए लेनॉक्सिन की गोली बाईपास सर्जरी के बाद देते हैं। और हार्ट वीक होता है उसमें भी लेनॉक्सिन पोस्ट बाईपास के बाद उसका भी एक कारण है, देते हैं। तो पोस्ट स्टेंटिंग एंड पोस्ट बाईपास एरिथमिया होता है, तो सर्जिकल इंटरवेंशन में जाने से पहले अथवा एंजियोग्राफी कराने से पहले 5 बार सोचिए। आपके पास दूसरे कई रास्ते हैं, सीटी कोरोनरी एंजियोग्राफी, ब्लड टेस्ट, हॉल्टर मॉनिटरिंग, टीएमटी, इको, इलेक्ट्रोलाइट टेस्ट, बहुत टेस्ट है आपके पास के जो आपके एरिथमिया को पकड़ में ला सकते हैं। इसमें एंजियोग्राफी कराने की और ज़रूर नहीं है। और फिर एंजियोग्राफी कराने के बाद एरिथमिया और बढ़ता है, स्टेंट लगाने के बाद एरिथमिया और बढ़ता है, अथवा सर्जरी कराते हो, मल्टीपल ब्लॉकेज आपको दिखा देते हो, और फिर पोस्ट बाईपास सर्जरी एरिथमिया, एट्रियल फिब्रिलेशन बहुत केसों में देखा गया है। इसीलिए हमेशा मेडिकल ट्रीटमेंट पे और उससे कंट्रोल ना हो तो ही एरिथमिया में आप इलेक्ट्रिक करंट द्वारा वो जो हाइपर सेंसिटिव एरिया है उसको आप बर्न करके उसको कंट्रोल कर सकते हैं। अदरवाइज़ डोंट गो फॉर सर्जिकल इंटरवेंशन
विदाउट वाल्वुलर डिसीज़। वाल्वुलर डिसीज़ नहीं है तो सर्जिकल इंटरवेंशन में जाने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है। कॉन्ट्ररी वो एरिथमिया को बढ़ाता है। नमस्कार।